नमस्कार दोस्तों, मैं आपका साथी डॉक्टर श्रेयांश योगा केयर यूट्यूब से आपसे मुखातिब हूँ। आज हम बात करेंगे खांसी के ऊपर। कफ, लगभग हर सीज़न में कफ की शिकायत देखी जाती है और ख़ासकर जो बुज़ुर्ग हैं, सीनियर्स हैं, वो सुबह उठ के खांसी करते हैं और बलगम भी निकलता है। तो उसके लिए अनेक उपचार हैं, लेकिन कुछ एक की दो चार की चर्चा मैं यहाँ करना चाहूँगा। भूल कर भी कभी ठंडा पानी ना पिएं। जब भी प्यास लगे या जब भी आप पानी पीना चाहें तो ल्यूक वार्म कोसा पानी पीजिए। फिर अदरक का रस 1 डेढ़ चम्मच, शहद 1 चम्मच और 1 चम्मच हल्दी को मिक्स करें। इसको अच्छी तरह मिक्स करने के बाद दिन में 2 बार चाटिए। धीरे धीरे इसको चाट कर खाइए, इससे भी लाभ होता है। फिर रात को सोते से पहले 1 चम्मच त्रिफला पाउडर ज़रूर लीजिए। जिनको धसका लगता है, सूंड लग जाता है, वो पानी में घोल के ले सकते हैं। फिर लहसुन भून के गुड़ के साथ सेवन करें, उससे भी लाभ होता है। और एलोवेरा जेल, मेथी चूर्ण, मेथी का दाना जो होता है उसका चूर्ण बना के और हल्दी और शहद में मिला के सेवन करें, उससे भी लाभ होगा। और अंत में, चूँकि मैं योग का विद्यार्थी हूँ, तो उज्जाई प्राणायाम और अनुलोम विलोम प्राणायाम करें, उससे भी आपको लाभ होगा। धन्यवाद।